आदरणीय साथियों एवं आदरणीय बहनों, प्रणाम। राजस्थान का शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति होगा जिसने केर सांगरी का नाम नहीं सुना होगा या इसका साग नहीं खाया होगा। शायद कोई भी बड़ा भोज राजस्थान में या विवाह ऐसा नहीं होगा जिसमें केर सांगरी यानी पचकुटा की सब्जी नहीं बनती होगी। लेकिन इसके होने वाले लाभों से बहुत कम लोग परिचित हैं। राजस्थान समेत मरु प्रदेशों में काजू और बादाम से भी महंगे बिकने वाला केर राजस्थान का प्रमुख औषधीय उत्पाद है। केर या करीर या केरिया एक मध्यम या छोटे आकार का पेड़ है। यह पेड़ 5 मीटर से बड़ा नहीं पाया जाता। यह प्रायः सूखे क्षेत्रों में पाया जाता है, रेगिस्तानी इलाकों में पाया जाता है। यह दक्षिण और मध्य एशिया, अफ्रीका और थार के मरुस्थल में मुख्य रूप से प्राकृतिक रूप में मिलता है। ये प्रायः सूखे क्षेत्रों में होता है। इसमें 2 बार फल लगते हैं, मई और अक्टूबर में। इसके हरे फलों का प्रयोग सब्जी और अचार बनाने में किया जाता है। इसके सब्जी और अचार बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। पके लाल रंग के फल खाने में काम आते हैं। हरे फल को सुखा करके उनका उपयोग कढ़ी बनाने में किया जाता है। सूखे केर के फल का चूर्ण नमक के साथ लेने पर तत्काल पेट दर्द में आराम पहुंच जाता है। यदि जो पका हुआ केर है उसका चूर्ण है और नमक के साथ उसको, काले नमक के साथ में उसको मिक्स करके और लेंगे तो पेट दर्द में तुरंत आराम मिल जाएगा। केर भारत में प्रायः राजस्थान में ही पाया जाता है। इसमें लाल रंग के फूल आते हैं। इसके कच्चे फल की सब्जी बनती है जो राजस्थान में बहुत प्रचलित है। केर के पक्के फलों को राजस्थान में स्थानीय भाषा में ढालू कहते हैं। ठंडी तासीर वाला केर छोटे आकार का गोल फल होता है। छोटे छोटे बिल्कुल बेर होते हैं ना, वैसे फल होता है। केर को बिना सुखाए अचार व सब्जी बना करके प्रयोग में लिया जाता है। इसे सुखा करके भी इस्तेमाल किया जाता है। सूखे केर के चूर्ण को नमक के साथ लेने पर पेट दर्द में आराम मिलता है। जैसा मैंने बताया, केर पकने के बाद सब्जी में काम नहीं आता। पकने के बाद में केर काम नहीं आता। उनको हरा हरा जब गीला होता है ताज़ा, तभी उनको सुखाया जाता है और वही केर सांगरी के साथ में भी काम में होता है। केर की सब्जी से बढ़िया इस जमाने में कोई ऑर्गेनिक सब्जी नहीं है। ये सब्जी औषधीय गुणों से परिपूर्ण है। केर की सब्जी के टेस्ट के आगे सभी सब्जियां फेल है। मारवाड़ में केर, सांगरी, कुंता की सब्जी बड़े चाव से खाई जाती है और ये गर्मियों में किसानों की इनकम का एक बहुत बड़ा सोर्स है। गीले केर 70-80 रुपये किलो में खरीदे जाते हैं और सुखाने के बाद में 800 रुपये से 1200 रुपये किलो तक बिकते हैं। सूखे केर की मांग वहाँ ज़्यादा है जहाँ मारवाड़ी रहते हैं। चेन्नई, मद्रास, सूरत और अन्य दक्षिण में रहने वाले, यहाँ तक कि विदेशों में रहने वाले मारवाड़ियों द्वारा भी ये मंगवाए जाते हैं। केर का अचार बहुत बढ़िया होता है। केर तोड़ते समय में ये ध्यान रखें कि इसके कांटे इतने तीखे होते हैं कि ज़रा सा टच होते ही शरीर में घुस जाते हैं। केर की सब्जी विशेष तौर से उन लोगों के लिए बहुत फायदेमंद है जिन्हें डायबिटीज़ जैसी बीमारी है। वैसे भी यह बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक है, लेकिन डायबिटीज़ वालों के लिए तो ये रामबाण है। केर छोटे छोटे गोल गोल होते हैं। यह फल कड़वा होता है, इसलिए इसे खाने योग्य बनाने के लिए इसे मिट्टी के एक बड़े मटके में पानी में नमक घोल करके और अच्छा सा घोल बना करके नमक का, और उसमें इसे कई दिनों तक डुबो करके रखा जाता है, जिससे इसका कड़वापन खत्म होकर के खट्टा मीठा स्वाद हो जाता है। राजस्थान में अचार बनाने के लिए यह लोगों की पहली पसंद है। ये पेट का रोग, सभी प्रकार के पेट के रोगों में लाभदायी है, जैसे खिम्पोली, संधिवात, जोड़ों के दर्द में रामबाण औषधि है। ये प्रकृति का नियम है कि जिस क्षेत्र में जो रोग ज़्यादा होता है वहाँ उस रोग की प्राकृतिक औषधि जरूर पैदा होती है। ये प्रकृति की एक बहुत बड़ी देन है और इसलिए मैं कहता हूँ कि जो रोग जहाँ पर फैलता है, सपोज करो उदयपुर में कोई रोग फैलता है या
आपके यहाँ कोई रोग फैलता है तो 50 किलोमीटर के रेडियस में उसकी निश्चित रूप से प्राकृतिक दवा मिलेगी। ये प्रकृति का वरदान है। हम उसी प्रकृति की उपेक्षा भले ही करें, उसका दोहन करें अंधाधुंध और उसको मिटाने की कोशिश करें, लेकिन प्रकृति माँ की भी माँ है और वो हमारा पोषण और हमारे स्वास्थ्य का पूरा ध्यान रखती है। ये कुदरत का करिश्मा है। 50 किलोमीटर रेडियस में जो बीमारी जहाँ पर फैलती है उसका तोड़ वहाँ ज़रूर प्राकृतिक रूप से मिलता है। ये सब्जियाँ साल भर रखनी हो तो इन्हें काम में लेने से पहले उबालना चाहिए। ऊर्जा से भरपूर केर में कैल्शियम, आयरन, विटामिन ए और कार्बोहाइड्रेट्स प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। एंटीऑक्सीडेंट से युक्त केर और सांगरी की सब्जी विभिन्न रोगों से बचाती है। सूखे केर को पीस करके इसका चूर्ण बनाकर सुबह खाली पेट लेने से डायबिटीज में लाभ मिलता है। केर के डंठल से बने चूर्ण से कफ और खांसी में आराम मिलता है। केर की छाल के चूर्ण से पेट साफ रहता है और कब्ज की समस्या दूर होती है। केर और सांगरी की सब्जी बनाने के लिए इसको पहले उबालना चाहिए। ये पेट से संबंधित सारी बीमारियां, जोड़ों के दर्द, दांत दर्द, गठिया, अर्थराइटिस, दमा, खांसी, सूजन, बार बार बुखार होना, मलेरिया, डायबिटीज, बदहजमी, एसिडिटी, दस्त और कब्ज में काफ़ी लाभदायक होती है केर। गर्भावस्था और स्तनपान के दौरान केर का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ये एक सावधानी में गर्भवती माताओं को या जो दुग्धपान कराने वाली माताएं उनको दिलाना चाहता हूँ। वे केर उस टाइम में न खाएं। बाकी केर के मैंने सारे गुण बताए और कौन कौन सी बीमारियों में इसके लाभ मिलते हैं वो मैंने बताए हैं। इस वीडियो को यदि आपको अच्छा लगे लाइक ज़रूर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए ताकि अन्य लोग भी इसका लाभ उठा सकें। इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।